أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے تو میں اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرا سکتا ہوں یعنی میں چیئرمین ہوں پاکستان فشریز ایکسپورٹر ایسوسیشن کا میرا نام محمد ظفر کندی ہے پاکستان اگر آپ پوری سی فوڈ انڈسٹری کی بات کریں جو سندھ سے سٹارٹ ہوتی ہے بلوچستان تک چلی جاتی ہے جیونی تک تو یہاں تقریباً جو لوگ منسلک ہیں ہماری سی فوڈ انڈسٹری کے ساتھ جو فشرمین ہیں فیکٹری سے منسلک لوگ ہیں ایکسپورٹ سے منسلک لوگ ہیں تقریباً 20 لاکھ کے قریب لوگ جو ہے نا اس انڈسٹری کے ساتھ منسلک ہیں اور مختلف شعبہ ہے اس سے پھر 20 لاکھ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا ان کی فیملیاں اٹیچ ہیں تو اگر آپ یہ دیکھے جائے تو ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے یہ کوئی چھوٹی انڈسٹری نہیں ہے ٹھیک ہے ہم لوگ اپنی ایک روایتی جو ماہی گیری سسٹم ہے اس کے تحت چلے آ رہے ہیں ٹھیک ہے آج تک یعنی ہم لوگ ابھی تک اس لیول پہ نہیں گئے جس لیول پہ آپ چائنا ویتنام تھائی لینڈ کوریا جاپان یہ ممالک جس لیول تک چلے گئے ہیں اس لیول تک ہم لوگ ابھی تک نہیں پہنچے ہمارے جو بورڈس ہیں ان کی بناوٹ ان کا سسٹم جو ہے کیچنگ کا ان کو پریزرو جو مچھلی کی جاتی ہے اس کے اندر وہ بھی ابھی تک 90% جو ہے نا وہ پرانا چلا آ رہا ہے ٹھیک ہے ہمارے ہاں یہ ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی خاطر خواہ کوئی سپورٹ نہیں ہے اگر آپ یہ کہیں نا کہ گورنمنٹ کوئی اس میں انویسٹمنٹ کر رہی ہے یا لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے یا کوئی آسان قرضے دیے جا رہے ہیں کہ اس سے وہ بوٹس خرید سکیں یا فیکٹریاں لگا سکیں یا جدید مشینری باہر سے امپورٹ کر سکیں یا ویلیو ایڈیشن کی طرف جا سکیں اس کے لیے گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں کوئی سپورٹ نہیں ہے یہاں پہ جتنا سسٹم چل رہا ہے یہ فشنگ کا اور جتنی سی فوڈ انڈسٹری چل رہی ہے وہ اپنے بل پہ چل رہی ہے ہر کوئی اپنی استعداد کے مطابق جو ہے نا اس میں شیئر کر رہا ہے کام کر رہا ہے تو یعنی اگر گورنمنٹ جو ہے وہ اس میں دلچسپی لے ٹھیک ہے اس وقت ہماری سی فوڈ کی جو ایکسپورٹ ہے وہ 450 ملین US ڈالر ہے ٹھیک ہے اس کو 1 بلین تک لے جانا کوئی ایشو نہیں ہے یعنی ود ان 1-2 ایئرز ہم لے کے جا سکتے ہیں لیکن اس میں کچھ رکاوٹیں ہیں کچھ مسائل ہیں جو ایکسپورٹر کو درپیش ہیں اور جن کی وجہ سے ہم لوگ آگے نہیں بڑھ پا رہے اس میں کچھ ممالک ہیں جہاں ہماری مین ایکسپورٹ ہوتی تھی لیکن آج کل وہ ریسٹرکشن ہے پاکستان پہ جیسے یو بین چل رہا ہے یو ایس اے میں شرمپس کا مسئلہ چل رہا ہے سعودیہ میں ایشو چل رہے ہیں تو یہ ساری چیزیں دوسرا یہ ہے کہ ابھی تک ہم لوگ جو سی فوڈ ایکسپورٹ کر رہے ہیں نا وہ را کی شکل میں کر رہے ہیں یعنی مچھلی خریدی جاتی ہے اس کو یہاں فریز کیا جاتا ہے اور آگے ایکسپورٹ کر دیا جاتا ہے اس کو ہم لوگ ابھی تک اس کی ویلیو ایڈیشن کی طرف نہیں گئے ریڈی ٹو کک کی طرف نہیں گئے اور اس کا جو ایڈوانٹیج ہے وہ دوسرے ممالک لے رہے ہیں مثال کے طور پر ہم چائنا بھیجتے ہیں اپنا را مٹیریل وہ اس کو ریپروسیس کرتے ہیں ریپروسیس کر کے اس کی پیکنگ چینج کر کے اور اس کو یورپ امریکہ وہاں بھیجتے ہیں اور وہ 4 گنا زیادہ قیمت میں آگے بیچا جاتا ہے تو اب اگر ہمیں ایک چیز کا $1 مل رہا ہے تو وہ اس کا $4 کماتے ہیں تو وہ سہولیات ہمارے پاس یہاں موجود نہیں ہیں اور کیونکہ اس میں ایک ہیوی انویسٹمنٹ انوالو ہے تو جو ہمارے لوگ افورڈ نہیں کر سکتے جب تک گورنمنٹ کی اس میں سپورٹ نہ ہو کیونکہ اگر ہم ایک مشین منگوا بھی لیتے ہیں تو اس پہ ڈیوٹیز اتنی زیادہ پڑ جاتی ہیں کہ وہ ہماری سکت سے باہر ہوتی ہے تو اس وجہ سے ہم لوگ اسی ایک روٹین پہ چلے آ رہے ہیں ابھی تک تو کوئی ایسی ڈیولپمنٹ ہوئی نہیں ہے ہاں فی الحال کچھ بھی نہیں ہے فی الحال زیرو ہے کوئی ایسی پالیسی نہیں آئی فشری کے بارے میں اور بیچ میں انہوں نے ایک پروگرام شروع کیا تھا موجودہ گورنمنٹ نے جو ایزی لون وغیرہ دے رہے تھے لوگوں کو ٹھیک ہے لیکن وہ یہ نہیں پتہ چل رہا کہ کن لوگوں کو دیے جا رہے ہیں
क्योंकि अभी तक हमारी फ़िश इंडस्ट्री में ना अभी तक ऐसा कोई भी शख्स नहीं है जिसको वो लोन मिला हो, ठीक है, या तो मनचाहे लोगों को मिल रहे हैं, ठीक है। तो यानी ये सिस्टम यहाँ पे चल रहा है, कोई ऐसी पॉलिसी अभी तक फिशरी के बारे में नहीं दी गई, लेकिन हम उम्मीद कर रहे हैं कि क्योंकि गवर्नमेंट सिंसियर है, वो हर शोबे में कोशिश कर रही है, और ये जो मौजूदा गवर्नमेंट है इसकी कोशिश है कि एक्सपोर्ट बढ़े, किसी तरीके से एक्सपोर्ट बढ़े, तो उम्मीद तो है हमें कि वो इस तरफ भी जो है ना नज़र करम करेंगे फ़िश इंडस्ट्री की तरफ भी, क्योंकि ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री है और इसको आप जितना एक्सपेंड करना चाहोगे ये होगी। ये 450 मिलियन $450 है ना, ये 4 गुना बढ़ सकती है, 4 गुना, यानी आप इसको 2 बिलियन पे ले जा सकते हो, लेकिन थोड़ी सी बैग चाहिए, गवर्नमेंट की बैग चाहिए। और क्योंकि इस वक्त तमाम एक्सपोर्ट इंडस्ट्री जो है ना मसाइल में घिरी हुई है, और इस वक्त कोई ऐसा यहाँ पे कोई ऐसा मिनिस्टर या कोई ऐसा इदारा नहीं है जो इन मसाइल को हल कर सके या सुन सके, तो यानी ये बदकिस्मती है हम लोगों की। चाइना इन्वेस्टर के लिए अट्रैक्शन तो है, क्योंकि अगर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आती है तो उससे यह है कि रोज़गार और बढ़ेगा, वो तो यानी कोई बुराई नहीं है उसमें। अब मिसाल के तौर पर गवादर की मिसाल ले लें, तो गवादर में कई चाइनीज़ कंपनियाँ आजकल इंटरेस्ट ले रही हैं, क्योंकि सीपैक से मुंसलिक है और गवादर इस वक्त मेन हब है, तो वहाँ पे कई सी फूड इंडस्ट्रियाँ जो है ना, सी फूड कंपनियाँ चाइना से वो इंटरेस्ट ले रही हैं, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाह रही हैं। तो फ्यूचर में तो मेरे को लग रहा है कि कई चाइनीज़ इन्वेस्टर जो है पाकिस्तान में आके बैठेंगे और इन्वेस्टमेंट करेंगे और अपने हिसाब से वो चीज़ों को तैयार करेंगे और आगे लेके जाएंगे। तो चाइनीज़ इन्वेस्टर के लिए तो एक चार्म है, ठीक है। हमारी फ़िश जो माहिगीर तबका है उसके लिए भी चार्म है, क्योंकि जब बाहर का इन्वेस्टर आके बैठेगा तो उनको प्राइस अच्छा मिलेगा, लेकिन जो हमारे अपने एक्सपोर्टर हैं, जो जिन लोगों ने यहाँ इन्वेस्टमेंट की हुई है, इंडस्ट्रियाँ लगाई हुई हैं, फैक्ट्रियाँ लगाई हुई हैं, वो पिसते चले जाएंगे, क्योंकि उनको कोई सपोर्ट नहीं है, उनको कोई यानी गवर्नमेंट की तरफ से कोई बैक नहीं है। तो हमारी जो यहाँ पे लोकल जो एक्सपोर्टर हैं या फैक्ट्री मालकान हैं, उनके लिए कोई फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा। और पिछले 2 सालों में ये जो कोविड का सिलसिला शुरू हुआ है जब से, इतनी बुरी तरह लोगों ने नुकसानात किए हैं कि हमारे पास, क्योंकि हमारे पास लार्ज क्वांटिटी में स्टॉक होते हैं, कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता है, और सीजनल सेल होती है, जैसे प्रॉन है तो प्रॉन का सीज़न आता है तो उसकी सेल होती है, ठीक है। मुख्तलिफ फिशेज़ होती हैं जो सीज़न के हिसाब से जो है ना स्टोर की होती हैं, सेल किया जाता है। लेकिन जब से कोविड शुरू हुआ है तो क्योंकि बाहर टूरिज़म नहीं है, दूसरे ममालिक में टूरिज़म ना होने से क्या है कि प्राइस जो है ना वो ड्रॉप हो गए, बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल प्राइस ड्रॉप हुए हैं, तो लोगों का करोड़ों में नुकसान हुआ है जिनके स्टॉक पड़े हुए थे, और फैक्ट्रियों में काम जो है ना वो 50% रह गया है, तो यानी काफ़ी मुश्किलात का शिकार है। फिर चाइना की तरफ से अगर देखा जाए तो हमें एक बहुत बड़ा मसला पेश आ रहा है आजकल कि हमारे जो भी कंटेनर चाइना जा रहे हैं, ठीक है, वहाँ पे वो कंटेनरों का कोविड टेस्ट ले रहे हैं, हमारे कार्टन का कोविड टेस्ट करते हैं, उसमें न्यूक्लिक एसिड टेस्ट वो करते हैं उसका, ठीक है, और अगर कोई किसी में पॉजिटिव आ जाता है तो वो पूरा कंटेनर रिटर्न कर दिया जाता है, ना से वो रिटर्न किया जाता है बल्कि उस कंपनी को भी बैन किया जाता है। तो ये इस वजह से ना बहुत से यहाँ पे एक्सपोर्टर, बहुत से फैक्ट्री मालकान वो काफ़ी डरे हुए हैं, यानी एक तलवार सी उनके सर पे लटक रही है कि खुदा ना खास्ता अगर मेरा कोई कंटेनर रिटर्न होता है, तो एक कंटेनर रिटर्न होने का मतलब है कि 20 से 25 लाख रुपए उस एक कंटेनर पे नुकसान हो गया, एक अलग चीज़। दूसरा, उसकी एक्सपोर्ट बंद हो जाती है चाइना, फ़िलहाल तो वो कुछ अरसे के लिए बंद कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि आगे जाके मुस्तकिल वो कंपनी बैन कर दें। तो ये एक बहुत बड़ा जो है ना अलमिया चल रहा है, और हम अपनी मिनिस्ट्रियों के साथ रابطے में हैं, कोशिश कर रहे हैं कि इस मसले को किसी तरीके से ये लोग हल करें,
और ताकि स्मूथली जो है ना हमारी एक्सपोर्ट चाइना चल सके। चल सके। जी अच्छा सर, जी ये जो हाँ बिल्कुल करता है, क्यों नहीं करता, क्योंकि चाइना की बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है ग्वादर में, और ऑलरेडी क्योंकि बहुत से दूसरे शोबों में भी चाइनीज़ वहाँ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो सी फूड में बिल्कुल उनको अट्रैक्ट करता है और उनके लिए सूटेबल जगह है वो। क्वालिटी वाइज़ जो है ना, क्वालिटी वाइज़ गवादर की जो फ़िश है वो ज़्यादा अट्रैक्ट करती है, क्योंकि वो एक तो क्वालिटी में बहुत अच्छी होती है। उसकी वजह यह है कि वहाँ पे जो बोट्स हैं वो छोटी किश्तियाँ इस्तेमाल करते हैं कैचिंग के लिए, जो 24 घंटे, 48 घंटे या ज़्यादा से ज़्यादा 72 घंटे में अपनी कैचिंग करके वापस आ जाते हैं, तो फ़िश की क्वालिटी जो है ना वो डैमेज नहीं होती। जबकि कराची की जो बोट्स हैं वो अमूमन जो है ना बड़ी बोट्स हैं जो ईरान के बॉर्डर तक जाती हैं, यहाँ से वो इंडिया के बॉर्डर तक जाती हैं कैचिंग करती हैं, और उनको समंदर में 10 से 15 दिन लग जाते हैं, तो इस वजह से क्वालिटी में थोड़ा फ़र्क आ जाता है। तो वैल्यू के हिसाब से, क्वालिटी के हिसाब से जो है ना गवादर की फ़िश जो है वो ज़्यादा अट्रैक्ट करती है। यानी देखें इस वक्त क्योंकि हमारी जो सी फूड इंडस्ट्री है वहाँ आपको मैंने पहले ही बताया कि मुश्किलात का शिकार है। मुश्किलात ये हैं कि हम लोग यूरोप जो है ना वो काफ़ी अरसे से हम पे बैन है पाकिस्तानी कंपनियों को, फिर यूएसए में पाकिस्तानी श्रिम्स बैन है, ठीक है, सऊदी में भी थोड़े इशू चल रहे हैं, तो उस वजह से ना हमारी जो मेन मार्केट है ना इस वक्त वो चाइना है। इस वक्त जो मेन मार्केट है, आप ये समझें कि पाकिस्तानी सी फूड की एक्सपोर्ट का तकरीबन 60-70% जो है ना वो चाइना एक्सपोर्ट होता है। 60% तो होता ही है कंफर्म, 60%, बाकी 40% हम फिर दूसरे ममालिक जैसे मलेशिया, थाईलैंड, वियतनाम, मिडल ईस्ट, इन ममालिक में जो है ना बाकी 40% एक्सपोर्ट होता है। तो इस वक्त मेन मार्केट जो है ना हमारी वो चाइना है, और और श्रिंप की मेन मार्केट। श्रिम्स की भी मेन मार्केट चाइना इस वक्त चल रही है। तो यानी इस वक्त अगर चाइना में कोई इशू आता है किसी भी कंपनी को, किसी भी पाकिस्तानी एक्सपोर्टिंग कंपनी को कोई इशू चाइना में आता है, तो आप ये समझें कि उसकी 60% एक्सपोर्ट बैठ जाएगी। तो यानी इस वक्त चाइना पे बहुत बड़ा इन्हिसार चल रहा है हमारा, क्योंकि हमारे पास कोई अल्टरनेट कोई और मार्केटें नहीं है, और यहाँ पे फिश में ऐसी फिशेज आती हैं जो सिर्फ चाइनीज़ लोग ही लाइक करते हैं और खाते हैं, दूसरे ममालिक में वो नहीं खाई जाती, तो इस वजह से जो है ना हमारी मेन मार्केट चाइना बन गई है। हाँ, क्रैब की बात कर रहे हैं आप, क्रैब, क्रैब हाँ, असल में क्रैब की यहाँ फार्मिंग तो नहीं है हमारे इधर ना, हाँ, क्योंकि दूसरे ममालिक में ना इसकी फार्मिंग की जाती है, जिस तरह श्रिम्स की फार्मिंग होती है, फ़िश की होती है, क्रैब की भी फार्मिंग होती है, तो हमारे यहाँ फार्मिंग नहीं है। हमारे इधर तो सी कैच जो क्रैब आता है वही आगे जो है ना जाता है, और बड़ी क्वांटिटी में आता है। हमारा सी कैच क्रैब जो है वो कोरिया में बहुत ज़्यादा लाइक किया जाता है, चाइना में लाइक किया जाता है, थाईलैंड में जाता है, जापान भी जाता है, तो क्रैब जो है ना वो सी कैच क्रैब है हमारे पास। हमारे पास जो है ना वो फार्मिंग क्रैब नहीं है, तो जो भी टोटल कैचिंग होती है वो सी से होती है क्रैब की। जी जी